Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Nanda Sahoditam Sri Nanda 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 Bande Radhika Charana Dayam Gopijano Samayuktam Binda Vanam Pancha-kalpa-taru-vasya-kipa-sindh-bhya-vacho Padhita-nang-pavane-bhavishna-vibhyo-namo-namah Mukankaroti-vaja-lang-pangung-lang-haitikirin Yat-kipa-tam-hang-bandhi-paramah-nandu-madhava Vrindhavai-tulsi-dev-vai-piyavai-kesavasa Shna Bhakti Pade Devi Svatva Vatvai Namo Namah Narayana Namaskritta Naranjaiva Narottama Deving Swaraswating Vyasam Tatojayo Mudira Sankirtane Krishna Kathopadeshi Gauriya Patrasya Prakasaneja Sadhanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramodaksha Jagod Varunya Deyam Sada Paribhavagnam Avishtaduham Tethas Padam Siva Virinchanutam Saranyam Vetatviham Banatapal Bhavadiputam Bande Mahapurusati Charana Ravindam Yat Pada Pallavanaka Chandamani Chatai Bispuri jita kimapikabodushvadarsh Purunanuragra sasagra saramurti Saradhikamai kadam kipankaros Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadihi Gaura Bhaktavinda Sri Krishna Chaitanya Prabhunitananda Siyad-daita-gadadhar-sivasadi Gaura-bhakta-bindu Hare Krishna, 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 Hare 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 Rama, Hare Rama Rama, Rama, Hare Ajanulambita bhujau kanaka bodhato Sankirtanai kavitaru kamala yathaksha Vishambaru dijavaru jugadharma palo Bande jagat priyakaru karuna bhataru Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare, Hare. Namami Gange Tava Padu Pankajam, Sura Surair Vandito Diparupam, Muktin cha muktin cha dada sinitam bhavan rupe nasada naranam Ganga tarang ramaniya jata kalapam Gauri nirantara vibhushi tobam bhagam Narayuno priya mananga mada paharam Varanasi Purapati Bhajavi Shanatham Vagi Sajusho Badane Lakshmi Rajasacha Bhakshashi Jasyaste Hide Sambi Tvam Nishingamaham Haji Hare Krishna Hare Krishna Krishna, Krishna, Hare, Hare, Hare Ram, Hare Ram, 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 Hare,
हरे। भक्ति ही परेशान भव विरक्तिरन्नत्र चैषत्रिक एक काल प्रपद्यमानस्य यथास्नतः सुतुष्टि पुष्टि खोत्पाय अनुघासम। भक्ति ही परेशान भव विरक्तिरन्नत्र चैषत्रिक एक काल प्रपद्यमानस्य यथास्नतः सुतुष्टि पुष्टि खोत्पाय अनुघासम। Gauriya Goshtipati, Sri Srila Bhakti Siddhanta, Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagat Guruji ne bataye, bhakti is a natural function of your soul. Bhakti atma ka sabhavik vritti hai. Gauriya Goshtipati, Sri Srila Bhakti Siddhanta, Saraswati Goswami Thakur Prabhupada Jagat Guruji ne bataye, bhakti is a natural function of your soul. Bhakti आपका आत्मा का स्वाभाविक वृत्ति है। भक्ति आत्मा का स्वाभाविक वृत्ति है, लेकिन फिर भी अपेक्षिक रूप से दिखाई नहीं जाता। अपेक्षिक रूप में इस बात का अनुभव ही नहीं हो पाता। स्वाभाविक वृत्ति है लेकिन अनुभव में नहीं उतारता, माया का प्रभाव के कारण। कर्तृत्व अभिमानी व्यक्ति का कैसे मंगल होता है? हमारा मंगल क्यों नहीं हो रहा है? क्या क्या वजह है? क्या कारण हो सकता है हमारा मंगल क्यों नहीं हो रहा है? बोले महाराज, बद्ध अवस्था में हर वक्त कर्ता अहम, हम कर्ता है, डुअरशिप, ये अभिमान है। कर्ता अहम, मैं करता हूं, ये जो अभिमान चारों ओर से बद्ध जीवों को घेर लेते हैं। अगले दिन चर्चा हुआ रहा था, प्रभुपाद जी ने एक छोटा सा बहुत सारे किताब लिखे हैं, उसमें ट्रूथ रियल एंड अपरेंट, सत्य दो किस्म का है, अपेक्षिक सत्य परम सत्य वस्तु। परम सत्व का बारे में किसी का ध्यान नहीं है, ये माया का ही प्रसाद है। परम सत्व वस्तु का बारे में किसी का ध्यान नहीं है। अपेक्षित सत्व जो रिलेटिव ट्रूथ है, जिस अवस्था में बद्ध जीव अपना मेटेरियल माइंड, मेटेरियल शरीर, मेटेरियल सर्कमस्टेंसेस, पूरा परिवेश के साथ मजे में रहने का प्रयास प्रचेष्टा में लगे हुए हैं, अपेक्षिक जगत में जो चीज दिखाई पड़ता है वो नित्य सत्य नहीं है। अपेक्षिक दुनिया में, रिलेटिव वर्ल्ड में जो भी चीज दिखाई पड़ता है, जो भी रिलेशनशिप मेरा है किसी का साथ, सब जो भी कुछ मेरा है, कुछ भी है, इसका साथ मेरा इटर्नल रिलेशन नहीं है, नित्य संबंध नहीं है। जो अनित्य वस्तु है, अनित्य वस्तुओं के साथ बद्ध जीव अपना संबंधों बना के बैठे हुए हैं। जो अनित्य वस्तु है, सब अनित्य वस्तु के साथ बद्ध जीव अपना रिलेशन संबंध बना के बैठे हुए हैं, और जिस संबंधों के तोड़ा नहीं जाए, भगवान का साथ, गुरु वैष्णव का साथ संबंध तोड़ा नहीं जाए, नित्य संबंध है, ये संबंधों को ही बद्ध जीव हर वक्त काटना चाहे, हर वक्त चाहता है कि ये संबंध ना रहे। भगवान का साथ, भक्तों का साथ नित्य संबंध है, यो कि तोड़ना संभव ही है नहीं, लेकिन इसी संबंधों को तोड़ना चाहता है। और जो संबंधों ऐसे टूटा हुआ है, साबुत नहीं है, ये किसी भी हर हालत में जाएगा ही, उसी का साथ संबंध बना के बैठा हुआ है। उस दिन चर्चा हुआ हो रहा था जो बुद्धिमानी इसी में है। उस दिन चर्चा हो रहा था बुद्धिमानी इसी में है कि जो
संबंध नित्य है, हमको छोड़ना ही पड़ेगा हर हालत में। जो संबंधों को, जो रिश्ते को, जो वस्तु को हमको छोड़ना ही पड़ेगा हर हालत में। बुद्धिमानी इसी में है कि उसी को मैं छोड़ दे पहले से ही। मेरे को विषय छोड़ के चले जाए, मैं दुख की सागर में डूबने वाला, इसका पहले तो ये होना चाहिए, ये होनी चाहिए कि हम ही विषय को छोड़ दिया। विषय हमको क्या छोड़े, विषय को हमने छोड़ दिया, इसी में बुद्धिमानी है। और अगर विषय है भी, पक्का संबंध भगवान का साथ बना के जो प्रापंचिकतया बुद्धिया हरि संबंधी बुद्धि वस्तुनो अथवा अनासक्त विषयान यथारहम उपयोग्य, तो ये दोनों श्लोक का व्याख्या बहुत बार हो गया। युक्तो वैराग्य युक्तो संबंध युक्तो वैराग्य बना के अगर ये जीवन जिंदगी को गुजारना चाहे तो खूब गुजारो, उसमें कोई दिक्कत है नहीं। ऐसा नहीं कि संसार छोड़ना ही पड़ेगा। संसार का स्वरूप अनुभव करके अगर संसार में रहे तो बंधन का कारण नहीं होगी, कोई बात नहीं। कर्तृत्व अभिमानी जो व्यक्ति का है, कर्तृत्व अभिमान, इसका किसी भी हालत से मंगल होना संभव नहीं, क्योंकि वो कर्तृत्व अभिमान उसका अंदर में है। कर्तृत्व कर्ता अहम, कर्म मार्ग में विचरण करने वाले व्यक्ति, इसको ही कर्ता बोला जाता है। भक्ति मार्ग के बारे में शुरुआत हुआ नौवां स्कंद में, भगवान बहुत गुप्त रूप से ये बात को खुलासा कर रहे हैं, धीरे धीरे गुप्त रूप में है। राजगुह योग, राजविद्या, राजगुह, बड़ा गुप्ताति गुप्त हो। राजगुह माने जितना सारे विद्या है उसका राजा है, ये कौन सी महाराज, ये भक्ति योगी है। राजविद्या शब्दों के द्वारा यह भक्ति मार्गी उपदिष्ट हुआ है और कुछ नहीं। और कर्म मार्ग में विचरण करने वाले व्यक्ति का नाम पड़ा कर्ता। कर्म है अमंगल का रास्ता, कर्मी व्यक्ति कर्मों के द्वारा और ज्यादा बंधन में डालते हैं अपने को। कर्मी व्यक्ति कर्मों के द्वारा और ज्यादा बंधन में डालते हैं अपने को, इसमें ज्यादा खतरा है। आप ब्रह्म भुवना लोका पुनरावर्तिन हो अर्जुन, हे अर्जुन, ब्रह्मा से लेकर चेटी तक सब कर्म मार्ग में भ्रमण करने वाले हैं, अपना अपना कर्म फल को भोगने वाले हैं। आप ब्रह्म भुवना लोका पुनरावर्तिन हो अर्जुन, चेटी से लेकर ब्रह्मा तक सब कोई का पुनर्जन्म और मरण का जो चक्का है, चक्का में चल रहे। ये कर्म मार्ग में किसी भी हालत से मंगल बा भक्ति का कोई बात ही नहीं है। भक्ति मंगल किसको बोला जाए, भक्ति को ही मंगल बोला जाए, भक्ति को ही मंगल बोला जाए। और जैसे नरोत्तम ठाकुर जी ने कीर्तन में लिखा है, प्रार्थना प्रमुख चंडिका में, पुण्य से सुखेर धाम न लोइयो तार नाम। ये जो पाप और पुण्य जो है, ये दोनों शब्द जो व्यवहार किया गया, ये कर्म मार्ग का। भक्ति मार्ग में पाप पुण्यों के शब्दों का प्रयोग नहीं होनी चाहिए। ये पाप है कर्म मार्ग में, पुण्य भी है कर्म मार्ग में। और नरोत्तम ठाकुर जी ने बड़ा भारी शिक्षा दिए हैं, पुण्य से सुखेर धाम ना लोइयो तार नाम। पुण्य सुख का धाम है, पुण्य के द्वारा तुम्हारा जो ये जगत में जो सुखमय व्यवस्था है, आराम आयस का व्यवस्था, होश व्यवस्था है, वही मिलेगी।
और ऊपर ऊपर लोक में जाओ या स्वर्गलोक में जाओ, क्षीणे पुण्य मर्त्यलोकम विशन्ति, जब पुण्य क्षय हो जाए तो फिर धक्के लगाकर इस जगत में फेंक दिया जाएगा। ऐसा मापिक अनस्टेबल एंजॉयमेंट के लिए सारे तमाम बद्ध जीव सब दौड़ रहे हैं। तमाम बद्ध जीव ये कर्म मार्ग में दौड़ रहा है, उसका कोई अनुभव नहीं है। खिने पुण्य मत्तलोकम विशन्ति, पुण्यों क्षय हो जाए तो फिर धक्के लगाकर जगत में फेंका जाएगा, इस पर कोई शक नहीं है। पुण्य से सुखेर दाम नालोयो तार नाम, इसका मतलब ये है पुण्य कर्म करने जाओ तो इसमें तुम्हारा और ज्यादा बंधन होने वाला है। क्यों? पुण्य के द्वारा तुम्हारा सुख ये 14 भुवन में ऊपर ऊपर लोक में जाओ और ज्यादा भोग विलास मिलेगी और इसके द्वारा ज्यादा बंधन का संभावना है। पुण्य से सुखेर नाम ना लियो, तो इसका नाम नहीं लेना, इसका नाम नहीं लेना जवान पे। आप पाप कर्म करने से तो ठीक है पनिशमेंट मिलेगी, आप पनिशमेंट के द्वारा इतना सीवियर पनिशमेंट के द्वारा अगर दिल में कोई वैराग्य पैदा हो जाए, महाराज बहुत हो गया और नहीं चाहिए, इतना कष्ट है इतना पनिशमेंट है, उसके बाद अगर दिल में थोड़ा वैराग्य का भाव पैदा हो गया, महाराज बहुत हो गया और नहीं, और पाप का रास्ते में हम नहीं चलेंगे, बस हो गया। लेकिन पुण्यों के रास्ते में क्या है, और सुखमय व्यवस्था भोज सुखमय भोग विलास का व्यवस्था हो जाए, इसमें जीवात्मा का तपस्या का खत्म, तपस्या का कोई सवाल नहीं है, इसमें जीवात्मा का और वीकनेस बढ़ते रहेगा। जितना भोग विलास में व्यस्त रहोगे उतना ही वीक पॉइंट आएगा, और इसमें भोगेन पुल्यम कुशलेन पापम, ये प्रहलाद महाराज जी का वो सप्तम स्कंद में बताया, भोगेन पुण्यम, भोग के द्वारा अपना पुण्य का क्षय करो, भोगेन पुण्यम कुशलेन पापम, और कुशल कर्म करते चलो जिसका पाप का विनाश हो अधर्म का नाश हो, ऐसा करते चलो। बद्ध जीव हर वक्त कर्मों को ज्यादा प्रेफरेंस देते हैं, बद्ध जीव हर वक्त समझते हैं अरे कर्म सबसे बड़ा चीज है, कर्म ही धर्म है, ऐसा शिक्षा कोई साधु अगर बोलने जाए तो उसको उल्टा शिक्षा देता है, अरे महाराज कर्म ही धर्म है, नहीं कर्म करो तो कैसे चले। ठीक ही तो है, कर्मो मार्ग को सबसे बड़ा समझ के बैठे हुए हैं अकलमंदी ये सब कर्मी लोग, और अमंगल का रास्ता में दौड़ रहे हैं। सत्कर्मों के द्वारा ये समाज में कुछ नाम कमाना चाहते हैं, अरे महाराज वो बहुत सत्कर्म करता है, ऐसा करके सत्कर्म करके समाज में मंगल कमाना चाहते हैं, सब कोई का प्रियो बनना चाहते हैं, सब कोई का फेवरेबल बनना चाहते हैं, संसार का कर्मों सही तरीका से करके अपना रिलेटिव सगे संबंधी का प्रीति आकर्षण करने में व्यस्त है, लड़की का बहुत अच्छा कर दी, वो लड़की ने और ज्यादा प्यार किया पिताजी को, ऐसा करके अपना सगे संबंधी रिश्तेदारों का प्रीति के द्वारा मेटेरियल प्रीति के द्वारा आकर्षण को खींचना, आकर्षण को बढ़ाना चाहते हैं, इसी में व्यस्त है। लेकिन इसका जानकारी नहीं है कि इसी रास्ते में मंगल व शांति नहीं मिलेगी, ऐसे कभी भी किसी भी हालत से इस संसार से कभी भी रिहा नहीं हो पा सकता, ऐसे इसी मार्ग में इसी रास्ते में
संसार से किसी भी हालत से छुटकारा नहीं है, ये मामूली बातों को नहीं जानते। इसीलिए भगवत भक्तों जितना सारे हैं, हर वक्त हम लोगों को बताते रहते हैं ये भगवान का नित्य सेवाई मंगल का रास्ता है, भक्ति करो भक्ति करो, ऐसा बताते रहते हैं। दोष पकड़ते रहे, ऐसा मत करो, ऐसा भक्ति करो, ऐसा हर वक्त उपदेश देते रहते हैं। भगवत भक्त लोग हर वक्त उपदेश देते हैं, भगवान का सेवा ही हमारा एकमात्र फर्ज है, कर्तव्य है। भगवान का सेवा ही हमारा एकमात्र कर्तव्य है और दूसरा कोई कर्तव्य ड्यूटी नहीं है। बहुत बार बताया, यथा तरोर मूल निषेचन तिप्पन्ति तत्स्कंद हुजो उपसाका प्राणोपहारश्च जतेन्द्रियाणाम तथैव सर्व अर्हननम अच्युतेज्या। अच्युतेज्या भगवान का सेवा ही सबसे बड़ा चीज है। इसके द्वारा ही जितना सारे हमारा कर्तव्य है, ड्यूटी है, सारे हमारा फर्ज है, सारे मिटमाट हो जाएगा। भगवान का सेवा ही हमारा एकमात्र कर्तव्य, भगवान, भगवान का धाम, भगवान का भक्त, देवता, पशु पक्षी मानव सबको के एक ही कर्तव्य है। भक्तिमय ठाकुर जी ने कीर्तन में बताया, पशु पाकी हुए था कि स्वर्गे बा निरय तब भक्ति रहु भक्ति विनोद हृदय। पशु पक्षी होके हम नरक में रहे, पशु पक्षी हुए था कि स्वर्गे बा निरय, स्वर्गे रहे कि नरक में रहे फर्क नहीं पड़ता। पशु पक्षी हुए थे कि स्वर्गे बा निरय तब भक्ति रहु भक्ति विनोद हृदय। एकमात्र भक्ति में हृदय में ठाकुर जी आपका प्रेम प्रति प्यार बने रहे, भक्ति बने रहे, ऐसा ही चाहिए। भगवत भगवत भक्तों का ये सब उपदेश जो है, भगवत भक्तों का जो ये सब उपदेश है, इसी में कौन ध्यान देना चाहता है? ये सोचता है कि मैं किसी पुत्र का पिता हूं, मैं किसी जनानी का स्वामी हूं, हमारा कर्तव्य फर्ज है, नहीं तो कहाँ जाएगा बेचारा। ये तो हमारा कर्तव्य बनता है। जैसे जड़ भरत जी का ही उदाहरण ले लो, भरत जी महाराज सोचे कि ये तो मेरा फर्ज बनता है, आंखों का सामने एक हरिण बच्चा बहते जा रही है, जा रहे हैं, उसको हम बचाएंगे नहीं, ये कोई बात हुआ, ये तो बचाना जरूरी है। ऐसा करके भरत जी महाराज वो हिरण शिशु को बचाने का चक्कर में अपने को बंधन में डाल दिए, क्योंकि कर्म का मार्ग जो है बहुत कठिन है। कर्म का मार्ग इतना इंट्रिकेसी है, इतना कॉम्प्लिकेट है, ये मत पूछो। कर्म का मार्ग इतना गंभीर है, इतना कॉम्प्लिकेटेड है, ये इसका बारे में मत पूछो। बड़ा गहनो कर्मणागति ही, गीता में भगवान बताएं गहनो कर्मणागति ही, कर्म का गति है गहन, बड़ा गंभीर, बड़ा जटिल है, बड़ा जंगल जैसा है, कुछ दिखाई नहीं पड़ता। कौन किसका पिता है, कौन किसका बेटा है, कौन किसका माता है, कौन किसका दोस्त है, ये समझने का बाहर है, ये कोई समझ नहीं पाते। तरह तरह का संकल्प बना के हृदय को एकदम गंदगी बना के रखा है, तरह तरह का संकल्प है। अरे ये करना, या 5 ईयर्स प्लान है, पंचवार्षिक परिकल्पना, ये करनी चाहिए, ये करनी चाहिए, ऐसा करके बहु संकल्प विकल्प के द्वारा चित्त को भ्रमित करके रखा है। बहु संकल्प विकल्प के द्वारा तरह तरह के संकल्प, तरह तरह के संकल्प विकल्प के द्वारा चित्त को विक्षिप्त करके रखा है। इसका नाम ही
अवैष्णवता हरि भगवत विमुखता और माया का दासत्य ये सब बोला जाता है। नौवां नंबर श्लोक आठ नंबर में बहुत सारे गंभीर तत्व चर्चा हुआ था। आठ नंबर अध्याय पे नौवां अध्याय में दो श्लोक चर्चा हो पाया आगे का दिन। इदं तु गुह्यतमं प्रवक्ष्यामि अनुसूयवे ज्ञानं विज्ञान सहितं जज ज्ञाता मोक्षस्य अशुभात् राज विद्या राज गुह्यम पवित्रमिदम उत्तमं प्रत्यक्ष अवगमं धर्मं सुसुखं कर्तुम अभ्याम। इसका चर्चा हो गया था। राज विद्या राज गुहो इत्यादि कथा का भी चर्चा हुआ। और राज गुहो मतलब तुम तो रहस्यमय गुप्तात गुप्त चीज है। राज विद्या कहने से गुप्त विद्या है, भक्ति गुप्त विद्या है, इससे बढ़कर गुप्त विद्या कोई नहीं है। सबसे बड़ा गुप्त विद्या है भक्ति, भक्ति से बढ़कर गुप्त विद्या नहीं है। भक्त्या अहम एकया लभ्यो, भक्ति के द्वारा ही हमको प्राप्त किया जा सकता है। भगवान खुद बताया, मई भक्ति ही भूतानम अमृतताय कल्पते, मेरा चरण में जो भक्ति है ये अमृत का पक्का अमृत है। मई भक्ति ही भूतानम अमृतताय कल्पते, इसको ही पक्का भक्ति बोला जाए। पक्का भक्ति और कुछ नहीं है, पक्का संपत्ति। और इसका बारे में बताया कि ये बड़ा आसानी से हो सकता। सुसुखम कर्तुम अभ्यम, ये बात पर ध्यान देनी चाहिए, ये बात पर ध्यान देनी चाहिए जो बड़ा आराम से हो सकता है। यह बताया बड़ा आसानी से हो सकता, आराम से हो सकता। आराम से होने वाला कोई रास्ता नहीं है, चाहे ज्ञान मार्ग में चलो, क्या कर्म मार्ग में चलो, कर्मार्पण में ज्ञान मार्ग चलो, योग मार्ग में चलो, किसी भी रास्ते में चलो, ये सुसुखम कर्तुम अभ्ययम ये बोलना संभव नहीं है। सुसुखम कर्तुम, जैसे भक्ति योग आसानी से किया जा सकता है। प्रहलाद महाराज भी अपना परिकर जो दोस्तों को बताया, असुर बालों को, बड़ा आसानी से हो सकता है। सुखम इंद्रियकम दत्या, सुखम इंद्रियकम दत्या देहो योगेन देहिनाम सर्वत्र लब्ध सर्वत्र लब्ध यस्माद तथा युक्तम अयत्नतः। जो प्रयास प्रचेष्टा कर रहे हो असुर बालक, ये कर्म मार्ग में सब प्राप्ति करने का जो तरह तरह का विषय, सुखम इंद्रियकम देहो योगेन देहिनाम, ये शरीर प्राप्ति करने का बाद इंद्रिय जितना देर तमाम इंद्रिय एवं शरीर प्राप्ति करने का बाद अपना पूर्व कर्म फल का अनुसार ऐसे ही मिलते रहते हैं। स्वाभाविक प्रयास को चेष्टा करनी चाहिए। क्या है, भक्ति करने से अच्छा है, भक्ति से बढ़कर और कुछ नहीं है, भक्ति सबसे ऊपर है। और भक्ति के बारे में बहुत सारे रसामृत सिंधी में रूप गोस्वामी बाजी ने बताया, क्लेशाग्नि शुभोदा मोक्ष लघुदा कृत सुदुर्लभा संद्रानंद विशेष आत्मा श्रीकृष्णाकर्षणी चौसा। इसका बारे में भी चर्चा हो गया था। क्लेशाग्नि शुभदा, क्लेश को हटाने वाले हैं, क्लेशाग्नि शुभदा है, मंगल को देने वाले हैं, शुभदा चरम मंगल, क्लेशाग्नि शुभदा मुख्य लघुदाकृत, मुख्य मुख्य को लघु बनाने, इसका सामने भक्ति के सामने मोघु भक्ति के सामने ये जो
सब कुछ लघु बन जा, मुख्य लघु, मुख्य भी लघु बन जाता है, भक्ति के सामने मुख्य भी बहुत लघु बन जाता है, बहुत बहुत बेकार। क्लेशाग्नि शुभोदा मोक्ष लघुता कृत सुदुर्लभ, ये कोई आसान नहीं है, बड़ा सुदुर्लभ है। सांद्रानंद विशेषात्मा आनंद घन, आनंद घना आनंद का बाढ़ आएगा। सो क्लेशाग्नि शुभोदा मुख्य लघुता कृत सुदुर्लभ संद्रानंद विशेषात्मा और श्री कृष्ण आकर्षण चौसा, श्री कृष्ण को खींच के सामने लाएगा, श्री कृष्ण को खींच के सामने लाएगा, इतना पावर है भक्ति में। अभी थोड़ा देर पहले शुरुआत में चर्चा कर रहा था, ये भक्ति ही परेशान भव, भक्ति का साध, जो भक्ति के बारे में भगवान दसवां स्कंद में बताए, मई भक्ति ही भूताना मामृतोत्ताय कल्पते, इसका बारे में बताया, भक्ति ही परेशानुभव, भक्ति होने के साथ साथ परेशानुभव, परो ईशो अनुभव, भगवान का अनुभव, भक्ति परेशानुभव, इसका साथ था एट ए टाइम साइमल्टेनियसली विरक्तिर अन्यत्र, दूसरा किसी चीज में मन नहीं लगेगा। दूसरा किसी भी चीजों में मन नहीं लगेगा। सो भक्ति ही परेशान भव विरक्ति अन्यत्र, अन्यत्र माने कृष्ण, कृष्ण संबंध बिना, कृष्ण सेवा का साथ, कृष्ण सेवा का साथ जिसका संबंध नहीं है, कृष्ण संबंध, कृष्ण सेवा का साथ जिसका कोई संबंध नहीं है, ऐसा चीजों में बिल्कुल मन नहीं लगता। भक्ति, भक्ति ही परेशानुभव विरक्तिर अन्यत्र, अन्यत्र मीन अदर देन कृष्ण सेवा आइटम, कृष्ण सेवा का उपकरण, कृष्ण सेवा का व्यक्ति व वस्तु जो कुछ भी है, ये संबंध के बिना जितना सारे विषय हैं, ये विषय के लिए, विषय के लिए, विषय के लिए विरक्त है, हृदय में विरक्ति पैदा हो जाता। इसीलिए बताया गया भक्ति ही परेशान भव विरक्ति अन्यत्र, चौसो त्री को एक काला, ये तीन साइमल्टेनियसली एक ही साथ उदय होता है। अर्थात भक्ति रहने से परेशान भव 100% है, परेशान भव रहने से अर्थात भक्ति रहने से अन्यत्र अर्थात कृष्ण सेवा का साथ संबंध नहीं है, ऐसा वस्तु में कभी आकर्षण नहीं हो सकता। स्वभक्ति ही परेशानुभव विरक्तिर अन्यत्र चौषति को एक काल, तीन एक ही साथ साइमल्टेनियस हो जाता है, एक ही साथ तीनों का अवस्थान। आर प्रपद्य मानस्तो यथास्नतः जधा, बहुत दिन से खाया नहीं, खुदित व्यक्ति खाने का साथ साथ प्रपद्य मानस्य शरणागत व्यक्ति का माफिक यथास्त भोजन करने से, जैसे बहुत दिन का खुदा का निवृत्ति है, मन का तुष्टि है, उसका साथ पुष्टि भी है। पुष्टि शरीर का नरसिमन, चित्त शक्ति का, चित्त शक्ति का जो शरीर है, चित्त शक्ति का जो शरीर है इसका नरसिमेंट हो जाए। हमारा तो जड़ शरीर बढ़ रहा है, हमारा जड़ शरीर का नरसिमेंट, हमारा जो नरसिमेंट है ये जड़ शरीर का नरसिमेंट है, चित्त शरीर का नरसिमेंट होनी चाहिए। जैसे प्रभुपाद बताया था चित्त शक्ति शास्त्र उन्नति जन्म काल चर्चा होगा। स्वभक्ति ही परेशान भव विरक्ति अन्यत्र चौषत्री को एक कालहा, तीन एक ही साथ उदित हो जाता है। जैसे प्रपद्य मानस
यथा स्नता प्रपन्न व्यक्ति जिसका भक्ति है उसका परेशानुभव एवं विरक्ति अन्यत्र कृष्ण सेवा का विषय नहीं है, ऐसा विषय में विरक्ति अन्यत्र चौषति एक काला एक ही साथ उदित होता है प्रबुद्ध मानुष। आज जैसे खुदित व्यक्ति भोजन करने से यथा स्नता सुतुष्टि संतुष्टि हो जाता है, भजन का खुद निवृत्ति होता है, तुष्टि पुष्टि एक एक ग्रास भोजन का साथ साथ तुष्टि पुष्टि अनुघासम हो ही जाता है, ऐसा उदाहरण दिया गया। सो भक्ति परेशान भव विरक्तिर अन्यत्र चौषति एक काल प्रपद्य मानुष्य यथा स्वतः सुतुष्टि पुष्टि खुद पयो अनुघासम। ऐसा उदाहरण दिया गया और भागवत में बहुत सारे प्रमाण, ये तो भागवत का ही श्लोक है, 11 स्कंद का 2 अध्याय में 42 नंबर श्लोक और भागवत का पहला 6 स्कंद में भी है और अजामिल उपाख्यान में न तथा ही अगवान राजन पुये तो तप आदि भी पुये तो तप आदि भी ये श्लोक का भी चर्चा करने से अच्छा है। जो भी है 9 नंबर अध्याय में भगवान 9 नंबर अध्याय में भगवान कह रहे हैं 3 नंबर श्लोक पे अश्रद्धान पुरुष धर्मस्वास्व परंतप अप्राप्पो माम निवर्तन्ते मृत्यु संसार बत्मनि। पहले हमने चर्चा किया था उस दिन, उस जमाने में विद्या बहुत सावधानी से दिया जाता था, आजकल की विद्या का कोई रोक नहीं है, रोक टोक नहीं है, अगर शूद्र भी है चामार भी है कुछ भी है कोई भी विद्या वो सीख सकता है, लेकिन ऐसा नहीं था। विद्या शिक्षा के बारे में बड़ा भारी रेस्ट्रिक्शन था पहले, क्योंकि अनाधिकारी व्यक्ति जिसका कोई अधिकार नहीं है इसका इसको अगर विद्या दिया जाए जिसका अधिकार नहीं है, जिसके जिसको जो विद्या में अधिकार नहीं है, जिसको जो विद्या में अधिकार नहीं है उसको वो विद्या नहीं देना चाहिए, क्योंकि देने से मंगलकर रास्ता चौक मंगल का रास्ता चौकट हो जाएगा, बंद हो जाएगा। ऐसा मापी गुरु जैसे प्रभुपाद के जमाने में प्रभुपाद भी ऐसा करते थे, जिसको जो विद्या दरकार नहीं है उसको नहीं देते थे। जैसे न्याय सुधा के बारे में श्रील भक्ति प्रमोदपुरी विषय महाराज ब्रह्मचारी नाम पूर्णमानंद ब्रह्मचारी और 2-4 ब्रह्मचारी को माध्याचार्य के द्वारा लिखा हुआ न्याय सुधा ग्रंथ पाठ करने के लिए एक टीचर को लगा दिया गया, और दूसरा व्यक्ति अगर ये इसको जानना चाहे तो वो बात ना बिल्कुल नहीं, सदगुरु का पास अंतर्दृष्टि है, वो देख सकता है किसका लिए कौन किसके लिए क्या चाहिए, कौन सेवा करे कौन मिसयूज करे सारे पता है। विद्या मात्रो पहले के जमाने धनुर्विद्या आयुर्विद्या और कोई भी ऋग साम जोजो अथर्व कोई भी विद्या है वो विद्या गुप्त रूप से पहले जमाने में रखने का व्यवस्था था,
क्योंकि अनधिकारी व्यक्ति अगर ये विद्या को प्राप्त करे तो वह खट वो उल्टा हो जाएगा समाज के लिए। जैसे एकलव्य से द्रोणाचार्य जी मांग के लिया क्या अपना थंब वृद्धांगुली क्योंकि उसका पास अगर ये विद्या रहे इसका मिसयूज हो सकता है इसीलिए जो भी है श्रद्धा दान पुरुषा धर्मस्य परंतपो अप्राप्पो मांग निवर्तन्ते मृत्यु संसार बत्मनी। मृत्यु संसार बत्मनी मने मृत्यु संसार का रास्ता है, जन्म मरण का चक्का है। मृत्यु संसार बत्मनी इस कथा का माने है मृत्यु संसारमय संसार। मृत्यु संसार बत्मनी मतलब मृत्यु संसार पथे रास्ते में अशुद्ध दाना पुरुषा जिसका पाठ कोई श्रद्धा बोल के मिनिमम श्रद्धा श्रद्धा मिनिमम श्रद्धा होना जरूरी है। आज श्रद्धा का व्याख्या किया गया चैतन्य चैतन्य में श्रद्धा शब्द कहे शुद्धिरो विश्वास कृष्ण भक्ति कहले कर्मकित है। श्रद्धा शब्द कहे शुद्धिरो विश्वास सुदृढ़ विश्वास शास्त्र में सुदृढ़ विश्वास साधु वचन में श्रद्धा श्रद्धा शब्द कहे सुदृढ़ विश्वास शास्त्र में दृढ़ विश्वास और गुरु वैष्णव का वचन में प्रवचन में दृढ़ विश्वास ये होनी चाहिए। इसका बारे में बताया गया श्रद्धा शब्द कहे सुदृढ़ विश्वास श्रद्धा शब्द के द्वारा सुदृढ़ विश्वास ये कृष्ण भजन करने से सब हो जाता और कुछ नहीं दरकार है। तीन नंबर श्लोक में बताया भगवान अर्जुन को अशुद्ध धाना जिसका बात कोई श्रद्धा है नहीं पुरुषा धर्म स्वस्य परंत ये धर्मों का जो गुप्त रहस्य है ये प्राप्त किए बिना अप्राप्त माम निवर्तते मृत्यु संसारो बत्मनी निवर्तन्ते हे परंतप अश्व धर्म अश्वाद अश्व अशुद्ध दान अश्व धर्म से अशुद्ध दान ये धर्म प्रति उदासीन अर्थात श्रद्धाहीन जो व्यक्ति है पुरुषा यही सब व्यक्तिगण सब ये हमको प्राप्त करना इनका संभव नहीं होता हो पाता क्योंकि वो विश्वास नहीं है हमारे ऊपर। अप्राप्पो अप्राप्पो हमको माम अप्राप्पो हमको प्राप्त कर नहीं सकता और विश्वास नहीं है इसलिए मृत्यु संसार बत्मनी मृत्यु संसार के रास्ते में मृत्यु संसार के रास्ते में चलते ये लोग निवर्तन्ते परिभ्रमण करते रहते हैं ये लोग का रास्ता चल ऐसा है चलते रहते हैं पुनरपि मनोरम पुनरपि ये सब इसका कोई रास्ता नहीं है। इसलिए बताया गया अशुद्ध दान पुरुषा धर्मस्य अस्य परंतप ये धर्मस का ही परंतप अशुद्ध दान जिसका अंदर में विश्वास नहीं साधु शास्त्रों में पुरुषा धर्म से परंतप ये धर्म का पालन नहीं करते हुए अशुद्ध दान अप्राप्पो माम निवर्तन्ते मृत्यु संसार अप्राप्पो माम निवर्तन्ते मृत्यु संसार बत्मति मृत्यु संसार के रास्ते में बार बार आना जाना चलते रहते हैं। भगवान कह रहे हैं कि अर्जुन हे परंतप
ये धर्मों जो हम आप तो बताने जा रहे हैं, इस अशुद्धवान व्यक्ति हमको नहीं प्राप्त कर सकता है, क्योंकि ये मृत्यु का संसार का रास्ते में परिभ्रमण करते रहते हैं, हर वक्त परिभ्रमण करते रहते हैं, इसका कोई रास्ता को समाधान नहीं है। उसका बाद 4 नंबर श्लोक में भगवान बताया अर्जुन को, देखो मया तदमिदम सर्वम जगत अव्यक्त मूर्तिना। ऐसे तो भगवान का नित्य स्वरूप श्याम सुंदर विग्रह को माना गया, लेकिन भगवान का कहने का मतलब है, मया तत्मिदम सर्वम जगत अव्यक्त मूर्तिना। अव्यक्त मूर्ति के मेरा 2 स्वरूप है, ये व्यक्त स्वरूप है जो हमको देख सकते हो, एक है अव्यक्त स्वरूप। व्यक्त स्वरूप एवं अव्यक्त स्वरूप दोनों ही है। मया तत्मिदम सर्वम जगत अव्यक्त मूर्तिना, जगत में अव्यक्त मूर्ति के द्वारा मैं सर्वभूत में विराजमान हूं, सर्वभूत में। अगर कोई कहे कि हम निर्विशेष ब्रह्म का भजन करें, ये असंभव। अगले दिन गीता का चर्चा में ये बता रहा था, इसमें अव्यक्त ही गतिर दुखम देहो वधि रवापते। अव्यक्त मूर्ति, ये जब भगवान बताया मया तत्मिदम सर्वम जगत अव्यक्त मूर्ति ना, और खुद भगवान पहले से बता दिया अव्यक्त ही गतिर दुखम देहो वधि रवापते। अव्यक्त मूर्ति का आराधना करना भजन करना संभव नहीं है, यहाँ तक कि शंकर संप्रदाय में भी ये अव्यक्त निर्विशेष ब्रह्म का आराधना तो है ही है, लेकिन इतना बोका है ये लोग जे अपना मन का कंसेंट्रेशन के लिए, अपना मन को लगाने के लिए मूर्ति का कल्पना कर रहे, मूर्ति का एक कल्पना करते रहते हैं। साधो का नाम हितार्थायो, साधो का नाम हितार्थायो ब्रह्म रूप कल्पना। ब्रह्म का मायावादी का कहना है, ब्रह्म का कोई स्वरूप नहीं है और निर्विशेष है, निराकार है। ब्रह्म का कोई स्वरूप नहीं है, निराकार है। और ब्रह्म अगर निराकार है, मायावादी लोग ऐसा कह रहे हैं, तो निराकार में मन लगाना तो संभव है नहीं। जैसे अभी भगवद गीता से बताया अव्यक्त ही गतिर दुखम देहो वधि रवापते। अव्यक्त मूर्ति का आराधना करना, मन लगाना, सेवा करना, समा किसको सेवा करे, सेवा किसको करे, निर्विशेष है ना, तो ये संभव नहीं है। साधु का नाम हितार्थायो ब्रह्म रूप कल्पना, साधु का हित के लिए वो कच्चा है, कंसेंट्रेशन नहीं कर सकता, इसे ब्रह्म रूप कल्पना। कोई कृष्ण विग्रह रख दिया, या तो गौरंग विग्रह रख दिया, कुछ भी रख दिया, राम विग्रह रख दिया, लेकिन वो विग्रह को अंतर से पक्का पाकी मानता नहीं, 100% मानता नहीं है, ये इसका दोष है। सो मया तत्मिदम सर्वम जगत अव्यक्त मूर्तिना, एक अव्यक्त रूप है, सब व्यक्त रूप मेरा श्याम सुंदर स्वरूप भी है, मेरा स्वरूप भी है, ऐसा नहीं कि स्वरूप नहीं है, लेकिन अव्यक्त रूप में मैं तमाम दुनिया में अनंत ब्रह्मांड में व्याप्त हूं। जैसे हमने उदाहरण दिया था जगबल को ऋषि और एक उनका जो छोटे लड़का का विषय, ब्रह्म वस्तु कैसा है वो बताने के लिए गया, लेकिन बता नहीं पाए। उसका बाद जोगोबल को जी एक शीशे का पात्र में थोड़ा नमक देके, शीशे का पात्र में एक नमक देके उसको घोलने के लिए बोला। फिर उसका बाद कुछ समय बाद
निमक नहीं है, गायब हो गया, पानी के अंदर में सल्यूशन बन गया। ऐसा उदाहरण देने का बाद जगबल्क जी पुत्र को बताया, ठीक बताया, ब्रह्म वस्तु हर विषय में, हर वस्तु हर विषय में निर्विशेष रूप में भगवान है ही है, लेकिन भगवान का सविशेष रूप विशेष है। मया तत्मिदं सर्वं जगत अव्यक्त मूर्तिना मत्स्थानी सर्वभूतानि, लेकिन मैं किसी भी वस्तु में, मया तत्मिदं अव्यक्त रूप में तमाम दुनिया में मैं व्यक्त हूं, लेकिन फिर भी मत्स्थानी सर्वभूतानि, मत्स्थानी सर्वभूतानि न चाहम देश अवस्थित, तमाम वस्तुओं में जो अव्यक्त रूप में मैं उपस्थित हूं, लेकिन मत्स्थानी सर्वभूतानि ये सब भूत सकल मेरे अंदर में नहीं है, और न चाहम तेषु अवस्थित, मैं सबका अंदर में बस बैठा हुआ नहीं हूं। मत्स्थानी सर्वभूतानि न चाहम तेषु अवस्थित, कॉन्ट्राडिक्टरी पॉइंट है, यहां बता रहे हैं देखो, नौ चौ मत्स्थानी भूतानी पश्चिमी योगो में स्वरम भूत भृत नौ चौ भूतस्थो ममात्मा भूत भावन, मेरा जोग जोगमेश्वरम, भगवान कह रहे हैं कि देखो मेरा क्षमता क्या है, कितना बढ़िया, जोगमेश्वरम ऐसा कैसे संभव है महाराज, नौ चमत्स्थानी भूतानी ओ भूत सकल मेरे अंदर में नहीं है, जैसे चैतन्य चैतन्य में तो बताया गया महाप्रभु क्या है, आमी तो जगत वसी जगत अमाते ना, आमी जगत वसी ना जगत अमाते, जगत में मैं नहीं हूं, जगत में और जगत का अंदर भी, जगत में मत्स्थानी सर्वभूतानी हमारा अंदर भी सब भूत सकल है, किंतु हम ये सब विषय में बिल्कुल उपस्थित नहीं है, ये कैसे हो सकता, मत्स्थानी सर्वभूतानि सारे भूत मेरा उपस्थिति के कारण, मत्स्थानी सर्वभूतानि हमारा स्थान पे सारे भूत सकल है, लेकिन मैं इन सब किसी में उपस्थित नहीं हूं, न चाहम तेषु अवस्थित, इन सब चीजों में मैं उपस्थित नहीं हूं, संभव नहीं है। मया ततमिदं सर्वं जगत अव्यक्त मूर्तिना मत्स्थानी सर्वभूतानि न चाहम तेषु अवस्थितः। इसके बाद भगवान कहे जैसे चैतन्य चैतन्यमितम है, अमित जगत वशी जगत अमाते, अमित जगत वशी जगत अमाते, नामी जगत वशी ना जगत अमाते, जो बंगला में है, मैं जगत में बैठा हुआ हूं लेकिन जगत का अंदर नहीं हूं, क्योंकि मेरा एक अप्राकृत श्याम सुंदर स्वरूप है, दिव्य स्वरूप, ब्रह्म स्वरूप भी एक है, ठीक है, जगत व्यापिया तमाम जगत अव्यक्त मूर्ति ना अव्यक्त रूप अनाकत्विक इदम सर्वम जगत जगत तथा सर्वभूतानि समस्त भूतसकल मत्स्थानी अमस्थित हमारा अंदर में नहीं है, सर्वभूतानि समस्त भूत मत्स्थानी अमाते स्थित अहम च तेषु न अवस्थित, हमी किंतु मैं लेकिन इन सब चीजों में नहीं हूं, इसका मतलब है मेरा एक सेपरेट आइडेंटिटी जरूर है। ये कॉन्ट्राडिक्टरी जो पॉइंट है ये भगवान में बड़ा आसानी से समाधान हो पाता, जो कॉन्ट्राडिक्टरी पॉइंट है, अमित तो जगत वसी जगत अमाते, मैं जगत का अंदर हूँ, जगत मेरा अंदर में है, अमित तो, और इसका नेक्स्ट लाइन में ना अमित जगत वसी जगत मेरा अंदर में नहीं है, न जगत अमाते हमारा अंदर में जगत, ना हम भी जगत का अंदर में नहीं है, ऐसा शक्ति कहां से प्राप्त किया आपने, ऐसा कभी होता है, बोला हाँ होता है, नौ चौ मत्स्थानी भूतानी पश्चिम जोगो में ईश्वरम,
विश्वनाथ ठाकुर तो बोले हाँ देखो मेरा एक विशेष शक्ति है, इसके द्वारा ये संभव होता है। योगेश्वरम, ये योग के द्वारा असंभव भी संभव होता है। योग के द्वारा, योग किसको बोला जाता है, योग किसको बोला जाता है, योग मतलब जिसके द्वारा असंभव वस्तु भी समाधान हो पाता है, जिसके द्वारा सबको सब कुछ समाधान होता है, ऐसा ही योगेश्वरम बताया गया। न च मस्तानि भूतानि पश्चमे योगमेश्वरम भूतभृत, मैं भूत सबको समान भूतों को धारण करके रखता हूं। न च भूतस्तो माम अभया भूत नौ च मत्स्थानी भूतानी पश्चिम योगमेश्वरम भूतभृत नौ च भूतस्थो, मैं भूत धारण करता होते हुए भी भूतभृत नौ च भूतस्थो होते हुए भी मैं भूत का अंदर में ये सब विषय में नहीं हूं। ममात्मा भूत भावना, ममात्मा महात्मा भूत भावना, ऐसा करके उदाहरण दिया। और उसका बाद संभव कैसे है इसका बारे में उत्तर दिया गया। योगमेश्वरम, ये योग ऐश्वर्य योगेश्वर्य है ना, ये योगेश्वर्य का प्रभाव के द्वारा ये असंभव भी संभव है, इसीलिए ऐसा बताया गया। यामी तो जगत वशी जगत अमाते नामी जगत वशी न जगत अमाते, ये संभव है। बाकी अगले श्लोक में छ नंबर में बताया गया कैसे संभव है। ये तो योगमेश्वरम ये बताया, फिर प्रैक्टिकल उदाहरण कैसे, उसका उदाहरण दिया। यथा आकाश स्थितो, जैसे आसमान में नित्यम वायु सर्वत्र गो महानो, महान वायु जैसे आसमान में उपस्थित है, आसमान में होते हुए भी आसमान के साथ उसका कोई कांटेक्ट नहीं है कि आकाश अनंत है, आसमान में है वायु लगता है, लेकिन होते हुए भी आसमान में होते हुए भी इसका आसमान में होते हुए भी इसका कैसे संभव है। भले आसमान में जैसे वायु रहता है, आसमान में होते हुए भी आसमान के साथ इसका कोई स्पर्श नहीं है। यथा आकाश स्थितो नित्यम वायु सर्वत्र गो महानो, जैसे आकाश स्थित वायु सर्वत्र गो महानो, जाते रहते हैं, यातायात करते रहते हैं, लेकिन आसमान के साथ उसका कोई कॉन्टेक्ट नहीं है। यथा आकाश स्थितो नित्यम वायु सर्वत्र गो महानो, सर्वत्र जाते रहते आते जाते रहते हैं वायु आसमान में, लेकिन आकाश निर्लिप्त रूप से विराजमान है विराजमान। सो यथा आकाश स्थितो नित्यम वायु सर्वत्र गो महान तथा सर्वाणि भूतानि मत्स्थानि इति उपधारय, इति उपधारय भगवान बोले। आकाशस्थितो यथा आकाशस्थितो नित्यम वायु सर्वत्र गो महान, ठीक है, ये तो जड़ उदाहरण दिया। भक्ति में ठाकुर कह रहे हैं ये रूप संबंधो जीव का बारे में बोला नहीं जाता, फिर भी बोलने के लिए मजबूर हूं, क्या किया जाए, दूसरा क्या उदाहरण देने से पक्का हो सकता। तात्पर्य ये है, पहले जैसे बताया था भूत सकल मुझ में अवस्थित हो, क्योंकि हमारा सत्ता
हमारा एग्जिस्टेंस हमारा सत्ता के द्वारा जगत का सत्ता, ये सत्ता ये सत्ता पहले जैसे बताया था भूत सकल मुझ में अवस्थित हो, क्योंकि मेरा सत्ता के द्वारा ही मैं अगर उपस्थित हूं इसके द्वारा ही ये जगत में जितना सारे विषय वस्तु है इसका माने रखता है, नहीं तो कोई मीनिंगलेस हो जाता है। क्योंकि हमारा सत्ता के द्वारा जगत का सत्ता हुआ है, कारण मेरा सत्ता के द्वारा मेरा उपस्थिति मेरा सत्ता के द्वारा जगत का सत्ता बना हुआ है। मैं नहीं हूं तो जगत का कोई सत्ता ही है नहीं, इसलिए बोल रहा है भगवान। पहले जैसे बताया भूत सकल अमाते ही अवस्थित हो और हमात मुझ में नहीं है, क्योंकि हमारा सत्ता के अनुसार ये जगत का सत्ता है। जगत का अलग से कोई सत्ता नहीं है, जगत का जो एग्जिस्टेंस है सत्ता है सब मेरा सत्ता के द्वारा ही बना हुआ है। जब भगवान नहीं है तो कुछ नहीं है। ये जगत मेरा सत्ता के द्वारा सत्तावान है, इसलिए बताया गया सुतरंग बोला जाए तारा आमादि, दैट्स वाई इसीलिए बोला गया कि मेरा अस्तित्व के द्वारा अस्तित्व बना हुआ है। इसीलिए हमने पहले बताया जे मुझ में सब है, इसके द्वारा बोला गया मुझ में सब कुछ है। जैसा आकाश स्थित नित्यम वायु सर्वगो महान, जैसा आकाश में वायु सर्वत्र चलाचल करता है यातायात करते रहते है, तथा सर्वानि भूतानि मत्स्थानि इति उपधारयो, ऐसा करके समझ लेना। तथा सर्वानि भूतानि ऐसा मापिक सर्वभूतों में, तथा सर्वानि भूतानि ऐसे ही सर्वभूत मत्स्थानि हमारा स्थान में उपस्थित है इति उपधारय। भक्तिमोहन ठाकुर कह रहे हैं कि ये तत्व का संबंध में धारणा होना संभव नहीं है। एरूप संबंधों का जोड़ी उदाहरण स्वाभाविक ठीक नहीं है। भक्तिमोटो कह रहे हैं ऐसा मापिक संबंध का जोड़ियो मेटेरियल उदाहरण जो है ये सेटिस्फेक्शन देने वाली नहीं है। इसीलिए यही तत्व संबंध में बहु जीवों का धारणा होना संभव नहीं होता। एक एक विषय में एक एक उदाहरण दिया गया, सर्व विषय में एक उदाहरण परफेक्ट नहीं हो सकता। इसीलिए उपधारा हो, उपधारा मैंने धारणा होना, इसका ये उदाहरण हमने दिया है उसके द्वारा संभव कंप्लीट धारणा होना संभव नहीं है। मैं जानता हूं क्योंकि आत्मा चिन्मय वस्तु है और आकाश वायु आदि सब जड़ वस्तु है, तो ये धारणा जो है ये परफेक्ट नहीं है, धारणा करना संभव नहीं। इसीलिए उपधारय, उपधारणा करने के लिए भगवान हमारा भक्तिमय ठाकुर जी ने बताया इति उपधारय। यथा आकाशस्थित नित्यम वायु सर्वत्र गो महान तथा सर्वानि भूतानि मत्स्थानि इति उपधारयो, ऐसा करके समझ लेना। अगले श्लोक में जाकर सात नंबर श्लोक में कह रहे हैं भगवान, सर्वभूतानि कंतयो प्रकृतिम जानति मामिकम कल्पक्षये पुनर्स्थानि कल्पादौ विसृज्यामि अहम्। बताया गया सर्वभूतानि कंतयो, हे कंतयो भगवान बता रहे सर्वभूतानि कंतयो प्रकृतिम जानति माम गति, हे कंतयो कल्प का जो अंत होता है, कल्प का अंत में अर्थात प्रलय काल में तमाम जीव राशि सकल जीव हमारा जो त्रिगुणात्मिका प्रकृति
प्रकृति में विलीन हो जाता है। और कल्प का आरंभ में फिर जो सृष्टि प्रकाशित होने वाला है तब भगवान प्रकाशित होने वाला सब सारे जीव को जन्म प्रकृति भगवान के इच्छा के अनुसार जीवों का कर्म फल के अनुसार तमाम जीवों का जन्म हो जाता है। सर्वभूतानि कंतियो प्रकृति जानती मामिकम हे कंतियो कल्पों का अंत में प्रलय में सकल भूत तमाम भूत राशि जो है हमारा त्रिगुणात्मिका प्रकृति में आसे आके विलीन हो जाता है। प्रकृतिम जानती मामिकम एवं कल्प का प्रारंभ में जखन कल्प शुरू होने जा रहा है एक कल्प नया कल्प तब पूर्व पूर्व कर्मफल का अनुसार जीवों का पहले पहले पूर्व पूर्व कर्मफल का अनुसार उसको भी सृष्टि दृश्य प्रपंच में ये जगत में उसको भी अपना कर्मफल का अनुसार जन्म दिया जाएगा दिया जाता है ऐसा करके व्याख्या सर्वभूतानि कंतियो प्रकृतिम जानति मामिकम कल्पक्षये पुनः स्थानी कल्पादौ विसृजामि अहम। जब कल्प शुरुआत होने जा रहा है फिर उसको मैं उसका हिसाब से पूर्व जीवात्मा जितना सारे हैं अपना अपना कर्म फल के अनुसार मैं उसको जन्म देता हूं जब भी इनडायरेक्टली। इसके बाद एक बात का सावधान किया अगर कोई समझे कि प्रकृति के द्वारा मैं भी इन्फ्लुएंस्ड प्रभावित हो जाता हूं नहीं ऐसा नहीं। कोई अगर ऐसा समझे कि महाराज प्रकृति का प्रभाव के द्वारा आप भी प्रभावित हो जाते हो पर ना प्रकृतिम स्वम अवस्टभ्यो प्रकृति को अपना बस में रखते हो बस माने कंट्रोलिंग में प्रकृतिम स्वम अवस्टभ्यो विसृजामि पुनः पुनः प्रकृति को अपना कंट्रोल में अपना अधिकार में रखते हुए प्रकृतिम स्वम अवस्टभ्यो प्रकृति को अपना अधिकार में रखते हुए प्रकृतिम स्वम अपना ही प्रकृति उसको अपना बस में रखते हुए प्रकृतिम स्वम अवस्टभ्यो अवस्टभ्यो का माने है वशीकृत हो। शंकराचार्य जी ने कहा बहुत सारे टीकाकार ने बहुत सारे किए हैं प्रकृतिम सम अवस्टभ्यो माने प्रकृति को बस में रखते हुए मेरा ही प्रकृति को जड़ा प्रकृति बहिरंग शक्ति को प्रकृतिम स्वम अवस्टभ्यो विश्वजामी पुनः पुनः अब पुनः पुनः जन्म मरण का जो चक्का चलाता हूं मैं ये मेरा काम है। प्रकृतिम स्वम अवस्टभ्यो विश्वामी पुनः पुनः आठ नंबर श्लोक में प्रकृतिम सम अवस्थ विषय हाँ प्रकृतिम सम अवस्थ विश्वामी पुनः पुनः प्रकृति को अपना बस में रखते हुए पुनः पुनः जन्म मरण का जो चक्का है मैं चलाता हूं। प्रकृतिम सम अवस्थभ्यो विश्वामी पुनः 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 एक कर्मफल गया दूसरा कर्मफल तीसरा कर्मफल ऐसे अनंत काल ब्रह्मांड भूमिति को भगवान जीव गुरु कृष्ण प्रसाद पाए भक्ति लता बीच कल्प क्षय जैसे बताया था पहले श्लोक में ऐसा ही बता रहे प्रकृतिम साम अवस्टभ्यो विश्वजामि पुनः पुनः आर भूतो ग्राम इमं कृष्णम अवसम प्रकृतिर वसात मैं सीओ प्रकृति अपना प्रकृति को अपना बस में रखते हुए शियो शियो प्राक्तम कर्मो निमित्तो मैं शियो प्रकृति को आत्मबस में रखते हुए तमाम जीव शियो शियो प्राक्तम कर्मों का निमित्तो स्वभाव से उसका जो स्वभाव ये इसका अनुसार इसका जन्म हो जाता है पुनः पुनः सृष्टि करी भगवान कह रहे हैं कि डायरेक्टली तो भगवान नहीं करते इनडायरेक्टली
मैं सियो प्रकृति को आत्मवश में रखते हुए सियो सियो प्राक्तम कर्मों का जो संस्कार है कर्म निमित्त स्वभाव से जन्म मृत्यु परवश जन्म मृत्यु का प्रभाव से चलने वाले जन्म मरण का चक्का में चलने वाले ये गौड़ियो डिबोटिस भक्त लोग जो है गौड़ियो डिबो गौड़ियो भक्तों के लिए विशेष भाव प्रयोज्य है परवश मैं सियो प्रकृति को आत्मवश में रखते हुए सियो सियो औसत जीवों का जो अपना अपना कर्मफल के अनुसार जिस इसका अनुसार उसको जो जन्म लेने का जो संभावना पॉसिबिलिटी है और मैं ही इनडायरेक्टली इसको सृष्टि कर दिया स्वभाव से जन्म मृत्यु परवश भूत गणों को जीवात्माओं को तमाम पूर्व कल्पों का सब जीवात्मा गण को अपना कर्मफल के अनुसार पुनः पुनः सृष्टि करी प्रकृतिम स्वम अवस्टभ्यो विसृजामि पुनः पुनः भूतोग्रामम इमं कृष्णम अवसम प्रकृतिर वसात। ये सब आप स्वतंत्र नहीं है, ये लगता है कि स्वतंत्र है लेकिन स्वयं तमाम भगवान का बस में है। नौ नंबर आगे चल के कह रहे हैं भगवान, नौ चौ माम तानी कर्मानी निबदनंति धनंजय। धनंजय ये जो कर्म में मेरा कर्म चलते रहता है, सृष्टि का कर्म है मेरा, ये जो कर्म कर्म का चक्का जो चलते रहते हैं इसमें मेरा बंधन नहीं होती है, इसमें मेरा कोई बंधन नहीं है। नौ चौमांग तानी कर्मानी निबदनती धनंजय, हे धनंजय ये कर्मों मेरे को बंधन में नहीं डाल सकता। क्यों? उदासीन उदासीनम अशक्त हेषु कर्मसु। नौ चौमांग तानी कर्मानी निबदनती, ये सब कर्मों का जो उठपटांग है हे धनंजय ये मेरे को बंधन में नहीं डालता। नौ चौ मांग तानी कर्मानी निवदनंति धनंजय, मेरा कर्मों का बंधन में नहीं ले जाता। उदासीन बदासीन क्योंकि क्यों जब उदासीन रहता हूं मैं निर्लेप, उदासीन बदासीन अशक्त अशक्तम तेषु कर्मसु कि ये कर्म करते हुए मेरा कोई बंधन नहीं है क्योंकि इसमें कोई आकर्षण नहीं है। उदासीन बदासीन इसमें मैं उदासीन रहता हूं वो सब कर्मों में, उदासीन बदासीन तेसु कर्म सो सब कर्मों में मैं हर वक्त उदासीन रहता हूं, उदास होके विराजमान रहता हूं। उदासीन बदासीनम अशक्त तेसु कर्म सो, अशक्त हमारा कोई आकर्षण नहीं। पहले भी दो नंबर श्लोक दो नंबर अध्याय में चर्चा किया गया कर्म बंधन का कारण नहीं है, बहुत बार चर्चा हुआ कर्म बंधन का कारण नहीं है, बंधन है कर्म में आसक्ति कर्मफल। कर्म बंधन का कारण नहीं है लेकिन कर्म में आसक्ति है ये बंधन का कारण है। उदासीन पद में रहता हूं कैसे निर्लेप, इसमें मेरे को कोई कभी बंधन में डालना संभव नहीं, मैं बंधन में आता नहीं हूं। मैं उदासीन उदासीन अशक्त तेषु कर्मसु, वो सब कर्म करते हुए भी मेरा बंधन नहीं टिकता होता नहीं। अगले नंबर श्लोक में बताया मैं अध्यक्ष न प्रकृति श्वेत चराचरम, ये प्रकृति ये प्रकृति है मैं अध्यक्ष न प्रकृति श्वेत चराचरम, प्रकृति मेरा प्रिंसिपलशिप में मैं अध्यक्ष न मेरा अध्यक्षशिप में मैं अध्यक्ष न प्रकृति सुयति चराचरम, ये चराचर जगत मेरा प्रिंसिपलशिप में मेरा अध्यक्षता में ये प्रकृति पुनः पुनः जन्म लेते हैं। मैं अध्यक्ष न प्रकृति सुयति चराचरम तमाम जगत का जो जन्म लेना इसका बाद ही होता है। उदासीनो बदासीनो मशक्त तेषु कर्मसु, वो सब कर्मों में मैं बंधन नहीं है आकर्षण नहीं है। और मायाध्यक्ष न प्रकृति श्वेत चराचरम, मतलब हमारा प्रिंसिपल शिप में अध्यक्ष शिप में प्रकृति चराचर प्रकृति श्वेत चराचर
चराचर स्थावर अस्थावर सारे चीज जो है ये मेरा अध्यक्ष शिव प्रिंसिपलशिप में जन्म लेता है, प्रकृति जन्म देता है। मैं अध्यक्ष न प्रकृति ही स्वयते चराचर, प्रकृति जन्म देता है। क्योंकि माया का साथ भगवान का साक्षात कोई संबंध है नहीं, भगवान का साथ माया का साक्षात संबंध नहीं है। भगवान का बहिरंग आसक्ति आ इसका साथ भगवान का जो अंतरंग आसक्ति का कोई भगवान का कोई स्पर्श नहीं है। भगवान सिर्फ सृष्टि का टाइम पे नजर डालते हैं, भगवान सिर्फ नजर डालते हैं प्रकृति का ऊपर, भगवान एक नजर उठाकर देख लेते हैं। इसमें क्या होता है, पूर्व पूर्व कल्प का जो अनंत सब भक्त जीव सब है सारे प्रकृति का गर्भ में उत्क्षिप्त हो जाता है। इसका बाद अपना अपना पूर्व कर्म फल के अनुसार किसी को गाधा घोड़े बाघ भालू ऐसा कोई जन्म होता है। मायाध्यक्षेन प्रकृति स्वयते चराचरम। और इसका बाद अर्जुन को भगवान ने बताए हेतु न अनेन अनेन हेतु न, ये हेतु के द्वारा इस कारण के द्वारा हेतु न अनेन कंत्यो, ये हेतु के द्वारा हेतु न अनेन कंत्यो जगत विपरी वर्तते, इसी कारण के द्वारा कंत्यो ये जगत का जो परिवर्तन है, जगत विपरी वर्तते साइक्लिक ऑर्डर में ये चलते रहते हैं चक्का, हेतु न अनेनो इसी कारण कंतेयो जगत विपरिवर्तते, ऐसे जगह जगत का चक्का चलते रहते हैं। 11 नंबर श्लोक में बताया भगवान ये अवजनंति मांग मूढ़ा मनुष्य तोनिमाश्रितम परम भावम अजानंतो मम भूत महेश्वरम। अवजंति मंग मूढ़ा, ये मूर्ख मानव जात, ये मूर्ख मानव जाति अवजंति मंग मूढ़ा मनुष्य तुरिमाश्रितम, ये लोग सोचते हैं कि हम मनुष्य शरीर पाकर के आने का बावजूद मैं भगवान हूं, इसका बारे में उसका पता नहीं। अवजानंती अवजानंती मांग मूढ़ा मनुष्य तनुमाश्रित, मनुष्य तनुमाश्रित मैं मनुष्य तनु आश्रय करके मैं आया हूं, ये देख के ये सब लोग जो है अवजानंती मेरे को अब मेरे को बेकार मानते हैं। अवजानंती मांग मूढ़ा उपेक्षा करते रहते हैं, अवजनंति मांग मूढ़ा मनुष्यम तुरमाश्रितम, और मेरा जो परम भावम अजानंतो मेरा अंदर में जो परम भाव विकासित है, परम भाव माना अजानंतो मेरा अंदर में जो परम भाव है, परम भावम अजानंतो मम भूतो महेश्वर, हमारा जो परम भाव जो है परम एब्सोल्यूट जो पोजीशन है, मेरा जो परम भाव है परम भाव अजानंतो मम भूतो, मेरे को समझ नहीं पाते कि मैं सर्वभूतों का महेशु महाईश्वर सर्वभूत महेश्वरम, ये समझ नहीं पाते करके मेरे को उपेक्षा कर देते हैं। और जो लोग ऐसा उपेक्षा करते रहते हैं इसका लिए सारे बेकार है, जो लोग उपेक्षा करते रहते हैं ना ये लोग के लिए सारे बेकार हैं, कोई कामयाबी नहीं मिलेगी। इसलिए बोला मोग आशा मोग कर्मणो मोग ज्ञाना विचेत सहा राक्षसीम असुरीम चैवो प्रकृतिम महिनीम श्रुता। मोग आशा माने निष्फल काम,
जो लोग मेरा पर विश्वास नहीं रखते, मेरे को मानते नहीं क्योंकि मैं मानव शरीर पकड़ के आया हूं, ये लोग जानते नहीं कि मानव शरीर होते हुए भी मेरा श्याम सुंदर शरीर जो नित्य स्वरूप है, ये तो इच्छा करके मोग आशा मोग कर्मनो मोग ज्ञाना विचेत सह असुरिम राक्षसीम असुरिम चैव प्रकृति महिनम श्रिता। मोग आशा माने निष्फल काम, ये लोग का सारे बेकार है। मोग कर्मनो विफल कर्मा, उसका जो भी कुछ कर्म करे बेकार है, कुछ माने नहीं है। मोग ज्ञाना विफल ज्ञान, वृथा ज्ञानी, विचित सह विक्षिप्त चित्तो, ये लोग हैं। और महिनिम मोहजनक बुद्धिवंश राक्षसीम आसुरिन चैव, ये लोग असुर और राक्षस जोनि में प्रवेश करते रहता है। राक्षसीम आसुरिन चैव प्रकृतिम महिनिम श्रिता, ये लोग क्या करता है, फिर जाके राक्षस और असुर का कुल में फिर इसका जन्म हो जाता है, और उसका जन्म मरण के जन्म मरण का माला से उसका कोई छुटकारा है नहीं बिल्कुल। मोगासा मोग कर्माणो मोग ज्ञाना विचेत सह, इसका आशा बेकार है। मोग आशा मोग कर्मो कर्म विथा है, और मोगो ज्ञान माने वो तो बेकार है। मोगो ज्ञान अभिचेत सह बेहूश होके सब मानते रहते, और राक्षसीम असुरिन चैव प्रकृति महिनिम श्रिता, ये स्वाभाविक रूपे ये लोगों का अंदर में वारा व्यर्थ आशा व्यर्थ कर्मो निष्फल कर्मो ज्ञान निरर्थक एवं चित्त विक्षिप्त, ऐसा मापिक विवेकहीन जिसका कोई रेशनैलिटी नहीं है, विवेकहीन व्यक्ति बुद्धि भ्रष्ट हारण होने के कारण ये सकल विवेकहीन व्यक्ति बुद्धि भ्रष्ट बुद्धि विवेक खो जाने के कारण बुद्धि भ्रंशकारी तामसिक और राजसिक प्रकृतिर बस के तामसिक और राजसिक मेरा प्रकृति का बस के द्वारा मेरे को अवज्ञा करके अपने को मुसीबत में डाल देते हैं खुदी। मोग आशा मोग कर्मणो कर्माणु मोग आशा मोग कर्माणो मोग ज्ञाना विचेत सा और राक्षसीम आसुरिन चैव प्रकृति, मेरा पर विश्वास नहीं है, मानते नहीं मेरे को। सो राक्षसीम आसुरिम चैव प्रकृति महिनु स्थिता, माया का द्वारा मोहित होके लोग राक्षसी एवं असुर जोनि को प्राप्त कर लेता है। और बाकी जो महात्मा लोग हैं, जो वास्तव साधु लोग हैं, वो लोग ऐसा नहीं, महात्मा नस्तु महात्मा लोग किंतु, लेकिन महात्मा लोग क्या करता है, महात्मा नस्तु पार्थम महात्मा नस्तु पार्थम महात्मनस्तु मान पार्थम महात्मनस्तु मान पार्थो दैविंग प्रकृति मश्रिता महात्मनस्तु मान पार्थो दैविंग प्रकृति मश्रिता। जो संत महात्मा लोग है ये लोग समझदार है, महात्मनस्तु मांग पार्थो दैविंग प्रकृति से, सो दैवी प्रकृति का होते हैं संत महात्मा लोग। और प्रकृतिम आश्रिता दैविंग प्रकृति आश्रय करके भजंती अनन्य मनसो, अनन्य भजन मेरा करते रहते हैं। भजंती अनन्य मनसो ज्ञात्वा भूतादिम अव्ययम्, मेरे को ही सब तमाम अनंत ब्रह्मांडों का भूतों का मूल पुरुष ये समझ के भजंती अनन्य मनुष्य, अनन्य माने उसका कोई दूसरा कोई चिंता है नहीं, तमाम चीजों से छुटकारा मिल गया। भजंती अनन्य मनुष्य अनन्य मना होकर ज्ञात्वा भूतादि मब्बयम, ये सारे
जो है हे पार्थो, मेरा सात्विकी प्रकृति का भाव प्राप्त करके महात्मागण अनन्य चिंत होकर दूसरा कोई चिंता में नहीं लगते हुए अनन्य चिंत होकर हमको सर्वभूतों का कारण स्वरूप जानकर मेरे को भजन करते रहते हैं। ये लोग करते हैं, लेकिन असुर लोग करते नहीं। महात्मनस्तु पार्थम न महात्मनस्तु मांग पार्थो, महात्मनस्तु मांग पार्थो दैविंग प्रकृतिमाश्रिता भजन्ति अनन्य मनसो ज्ञात्वा भूतादिम अव्ययम्। मैं अव्यय हूँ, नित्य हूँ, ये समझकर मेरा भजन में लगे रहते हैं। और कैसे भजन करते रहे इसका बारे में थोड़ा खुलासा किया। बोलते हैं भगवान कह रहे हैं कि सततम कीर्तयंतो, हर भगत कीर्तन के द्वारा सततम कीर्तयंतो माम जतंतश्च धीरव्रता, धीरव्रत होकर, जत्नशील होकर, धीरव्रत होकर, भक्तिपूर्ण होकर सर्वदा हर भगत मेरा कीर्तन और वंदना करते करते नित्य समाहित चित्त में मेरा उपासना करते हैं। सततम कीर्तयंतो माम यतंतश्च धीरव्रता, धीरव्रतो प्रतिज्ञा लेके और पूरा मन लगा के, पूरा हृदय लगा के सततम कीर्तयंतो माम यतंतश्च धीरव्रता, पूरा एकदम तमाम तैयारी होके जत्नशील धीरव्रत होकर भक्तिपूर्वक हमारा कीर्तन और वंदना करते रहते हैं और नित्य समाहित चित्त मेरा उपासना भी करते रहते हैं। क्योंकि उसका मन में कोई विक्षेप नहीं है, विक्षेप तो नहीं है क्योंकि अनन्य मनसा है ना, जिसका कोई विक्षेप होना संभव नहीं है। इसलिए बताया सततम कीर्तयंतो माम जतंतश्च धीरव्रता और नमस्संतश्च मांग भक्त्या, मेरे को भक्ति के द्वारा, मेरे को भक्ति के द्वारा हर वक्त नमस्कार करते रहते हैं। नमस्संतश्च मांग भक्त्या, भक्ति के द्वारा मेरे को नमस्कार करते रहते हैं। नित्य युक्त उपासते, मेरा साथ नित्य कनेक्शन, इसका नित्य युक्त योग होकर रहते हैं। नित्तो मुक्ता उपासते, नित्तो युक्त होकर उपासना पद्धति में लगे रहते हैं। और सततम कीर्तन तो माम यतंतश्च धीरव्रतः आ नमस्संतश्च मां भक्त्या नित्य युक्त उपासते, तारा जत्नशील धीरव्रत होकर भक्तिपूर्वक सर्वदा मेरा कीर्तन करते रहते, वंदना करते रहते, नित्य समाहित चित्त में मेरा उपासना करते रहते हैं। लेकिन अगले शब्द में बताया ज्ञान जोगेन चाह परे, हर व्यक्ति का भजन पद्धति तो एक नहीं है। हर व्यक्ति किसी योग मार्ग में है, किसी ज्ञान मार्ग में, किसी आपका योग मार्ग में, ज्ञान मार्ग में है, सब तो भक्ति मार्ग में नहीं है। लेकिन भक्ति मिलावट जरूर है सब कोई के साथ, सब चीज़ों का साथ भक्ति होने से तब फल देता है। चाहे योग मार्ग हो, ज्ञान मार्ग हो, योग मार्ग हो, ज्ञान मार्ग हो, कर्म मार्ग हो, भक्ति का सारा भक्ति के अलावा होता ही नहीं। ज्ञान योग्येन चापि अन्य जजंतो माम उपासते, ज्ञान योग्य के द्वारा कोई कोई उपासना करते रहते। सब वस्तु को एकत्व दर्श, सब में मैं हूँ, एकत्वेन पृथकत्वेन बहुधा अविश्यतो मुखम, अनंत ब्रह्मांड में भगवान छोड़ के और कोई वस्तु है ही नहीं, ऐसा विचार कर में करते करते
बहु में एक, एक में बहु, अतः यूनिटी इन डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी इन यूनिटी, एकत्वेन पृथकत्वेन बहुधा विश्वतो मुखम। क्यों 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 ज्ञान रूप, कोई कोई ज्ञान रूप यज्ञ के द्वारा मेरा आराधना करते रहते हैं, कोई कोई अभेद भावे मेरा उपासोपासक रहे, क्यों क्यों पृथक भाव में दासादि भाव लेकर मैं सेवक हूँ, भगवान सेवक सेव्य है ऐसा विचार लेके कोई कोई भजन कर, कोई कोई व्यक्ति ऐसा सर्वमय हूँ मैं सर्वभूत में विराजमान हूँ सर्वात्मा हमको भजन करते थे, नाना भावे तरह तरह का भजन पद्धति के द्वारा मेरा भजन करते रहते हैं सब एक ही भाव। ज्ञान योग्येन च, ज्ञान योग्येन चापि अन्ये, ज्ञान योग्येन चापि अन्ये जयन्तो माम उपासते एकत्वेन पृथकत्वेन बहुधा विश्वतो विश्वतो मुखम। ऐसा करके क्यों क्यों ज्ञान योग्य ज्ञान ज्ञान रूप योग्य के द्वारा मेरा आराधना करके क्यों की अवैध भाव उपास है ना, और कोई कोई पृथक भावे दास्यादि भाव लेकर संबंध जोड़कर भजन करता है, कोई कोई सर्वमय मेरे मेरे को अनुभव करना चाहता है, कोई कोई सर्वमय सर्वात्मा अर्थात डायरेक्टली इनडायरेक्टली सब करके यूनिटी एंड डाइवर्सिटी, डाइवर्सिटी यूनिटी ऐसा करके भजन करते रहते हैं। और अगले सत्र में भगवान अर्जुन को बताएं मैं अहम क्रतुर अहम यज्ञो, विशेष विचार किया जाए हर वस्तु ब्रह्म वस्तु ही है, विशेष अगर विचार किया जाए तो हर वस्तु में ब्रह्म का उपस्थिति महसूस होगा ही होगा। अहम क्रतुर अहम यज्ञ स्वाधा अहम अहम औषधम मंत्र अहम अहम एवाज्यम अहम अग्नि अहम हुतम, ऐसा करके क्रोतु और योग्य दो शब्द व्यवहार किया है। अहम अमी क्रोतु, क्रोतु माने श्रौत योग्य श्रौत, और अहम योग्य माने जो स्मार्त योग्य दोनों ही, जो अहम क्रोतु रहम यज्ञ स्वाधा अहम अहम औषधम, जो औषधि है योग्यो समझा, क्रतु योग्यो दो रकम होता है, एक एक है श्रौत, एक है श्रौत योग्यो जो है और एक स्मार्त योग्यो जो है पितृयोग्यो श्राद्धादि पवित्र बहुत ये सब योग्यो तो होता ही रहता है श्रौत योग्यो, इसलिए कह रहे हैं कि अहम क्रतुरहम यज्ञ हम ही क्रतु है अहम ही योग्य है, आम क्रतु अहम मैं स्वयं क्रतु हूँ स्वयं योग्य हूँ, मैं ही स्वाधा मैं ही औषध हूँ मैं ही मंत्र हूँ, और होम आदि में योग्य में डालने वाले जो घी है साधनकृत घृत, ये जो घी है ये भी मैं हूं, आज जो अग्नि जल रहा है वो भी मैं हूं, मैं स्वयं क्रोतु हूं मैं भी यज्ञ हूं मैं ही स्वदा स्वाहा स्वासा भी भाव मैं हूं, मैं औषध हूं औषधि हूं, जो औषध डाला जाता है यज्ञ में औषधि आदि चारु यज्ञ में डाला जाता है, मंत्र मैं हूं होमादि में जो डाला जाता है जो जो घृत योग्य घृत है वो भी मैं हूँ, और मैं ही अग्नि में जलता हुआ जो आग है वो भी मैं हूँ, तो सारे भगवान इसका विचार दिखा रहा है, तो हर वस्तु में ब्रह्म का अनुभूति होना चाहिए होनी चाहिए। अहम कर्तुरहम यज्ञः स्वधा अहम अहम औषधम,
मंत्रो अहम अहम एवाज्यम महम अग्नि अहम हुतम सारे मैं। अभी कह रहे हैं कि भक्ति योग में चलने वाले सब आदमी का अंदर में निष्ठा को बढ़ाने के लिए भगवान कह रहे हैं सभी मैं हूं, सब वस्तु और व्यक्ति को व्यक्ति में मेरे को दर्शन करने का कोशिश करे। पिता अहमस्य जगतो माता धाता पितामह वेद्यम पवित्रम अमकारम रिक साम यजुरेव च। पिता अहम अश्य जगतो, जगत का मैं पिता हूं माता भी हूं। पिता अहम अश्य जगतो माता धाता पितामह भी मैं हूं, धाता भी मैं हूं, सब कुछ। और वेद्यम पवित्रम ओंकारम ओंकार वेद्यम पवित्रम ओंकारम ये जगत में, इसी जगत में ये जगत का पिता माता विधाता, धाता माने विधाता, जो करता हूं सब कुछ कराता है करता है विधाता सृष्टि आदि, मैं ही जगत में पिता हूं माता हूं विधाता हूं विधान करता हूं सब कुछ। पितामह जो कुछ भी ज्ञेय है जानने के लिए जो कुछ वस्तु है ज्ञेय वो मैं हूं, एवं पवित्र वस्तु मैं ही हूं, मैं ही ब्रह्मवाचक ओंकार शब्द हूं। ओम इति एकाक्षरम ब्रह्म इति ये शब्द जो है ओंकार शब्द, मैं ही ऋक साम जजु अथर्व ये सब कुछ भी मैं हूं, मेरा स्वरूप है। इसलिए हर वस्तु में ब्रह्म अनुभूति कराने के लिए भगवान कह रहे हैं कि पिता अहम अश्यो जगतो माता धाता पितामह वेद्यम पवित्रम ओंकार ऋक साम जजु रेव च सब ऋक साम जजु सब मैं हूं। इसका बाद 18 नंबर में और खुलासा किया जे गोतिर्भर्ता प्रभु साक्षी निवास शरणम सुहित प्रभाव प्रलय स्थानम निदानम बीजम अव्ययम। मैं गोति हूं, मैं भर्ता हूं, मैं प्रभु हूं, मैं सब शुभ अशुभ जो कुछ भी सब दृष्टा हूं, शुभ अशुभ का दृष्टा, मैं स्थिति स्थान, मैं रक्षक हूं, मैं सुहृद हूं जीवों का, मैं सृष्टा हूं, मैं संहरता हूं, मैं सृष्टा हूं, मैं संहरता विनाश भी करता हूं, मैं आधार हूं जिसका ऊपर सब जीव विराजमान है, मैं आधार हूं, जैसा चांद सितारे जितना सारे है मेरा आधार पर विराजमान है, मैं ही आधार हूं, मैं आधार हूं, मैं लय स्थान, किसमें लय हो जाता आनंद ब्रह्मांडो मुझमें ही, मैं आधार स्थान हूं, मैं संहर्ता मैं सृष्टा मैं संहर्ता मैं आधार हूं, मैं लय स्थान जहां लय प्राप्त होता है जगत वो भी मैं हूं, मैं ही अविनाश बीज स्वरूप जिसको नाश करना संभव नहीं है, बीज हूं मैं अनंत ब्रह्मांड का बीज हूं मैं। गतिर भर्ता प्रभु साक्षी निवास शरणम सुहित प्रभव प्रलयम स्थानम निधानम बीजम अव्ययम। ध्यान देना क्या बताया, न गतिर भर्ता गतिर भर्ता प्रभु साक्षी निवास शरणम सुहित प्रभव प्रलय स्थानम निधानम बीजम अव्ययम। धीरे धीरे आगे चल के बहुत सारे व्याख्या हो पाएगा। और इस अध्याय में भगवान भक्ति सबसे ऊपर है, भक्ति सबसे ऊपर है, इसको स्थापन करने के लिए ये सब कह रहे भगवान
भक्ति सबसे ऊपर है, जो श्लोक का व्याख्या किया, भक्ति ही परेशानुभवो विरक्तिरन्नत्व चैषो त्रिको एक कालः प्रपद्यमानस्यो यथास्नतः शु तुष्टि पुष्टि खुद पयो अनुघासम। सारे भक्ति का ही महिमा है। और अद्वैत गोसाई ने भी भगवान का हृदय का जो भाव है, अद्वैत गोसाई ने इसका साफा किया। अद्वैत गोसाई जे तुलसी दल मात्रेन जलस्व चलुकेन वा, तुलसी दल मात्रेन जलस्व चलुकेन वा विकृणते स्वात्मनम भक्तिव्य भक्तवसल। भगवान भक्तवसल है, सामान्य तुलसी दल और गंगा पानी इसको महाधन मानता है भगवान। जब कोई व्यक्ति भगवान का चरण में तुलसी दल और गंगा पानी डालता है, भगवान अपने को बिक्री कर देता है उसका सामने। भगवान कहते हैं कि मेरा पास तो कुछ नहीं है, उसको क्या दूं। बहुत सारे ऐसा विचार है चैतन्य चैतन्य तुलसी कृष्ण के चैतन्य चैतन्य में है, आदि खंड में कृष्ण के तुलसी दल। भगवान भक्ति के द्वारा भक्ता भक्ता अहम एकया लभ्य, भक्ति के द्वारा ही मैं, भक्ति के द्वारा ही मैं पकड़ में आता हूं। भक्ति छोड़ के मेरे को जानने का कोई रास्ता नहीं है। कृष्ण के तुलसी जल लिखा हुआ है चैतन्य चैतन्यमृत में, तुलसी के कृष्ण के तुलसी दल। कृष्ण को किसी ने अगर तुलसी जल दे दिया, कृष्ण को कृष्ण के तुलसी जल दे जे जन, तार ऋण शोधित कृष्ण करें चिंतन। जल तुलसीर सम किचु घरे नहीं धन, तबे आत्मा बेची करे ऋणेर शोधन। कृष्ण अपने को बिक्री करना चाहता है, ये तो मेरे को तुलसी और गंगा जल दिया, मैं क्या दूं। इसलिए हर जगह 18 अध्याय में तो और भी ज्यादा व्याख्या किए भगवान, सर्वधर्मान परित्यज मामेकं शरणं भजो। ये शरणं भजो जो ये तो भक्ति का ही रास्ता है। सर्वम मद भक्ति योगेन मद भक्त लभते अंजसा, भगवत का 11 स्कंद में है। और सात नंबर स्कंद में भगवत का है, न ही अच्युतम प्रणतो बहवायास अच्युतो बहवायासो है, न ही अच्युतो प्रण अच्युतो। अर्थात भगवान को प्यार करना, भगवान को भक्ति करना कोई कठिन बात नहीं, कि भगवान हर वक्त विराजमान है हर वस्तु में। न ही अच्युतम प्रणतो, हे दोस्तों, भगवान को संतुष्ट करना कोई बड़ा मुश्किल नहीं है, क्योंकि भगवान हर वक्त विराजमान है, हर वक्त सब जीवों में सब वस्तु में। इसलिए प्रहलाद महाराज कह रहे हैं, न ही अच्युतम प्रणतो बहवायासो, बहुत कष्ट करने का दरकार नहीं, अनायास हो जाता है। कोई अगर समझे तो हो जाता है, नहीं समझे तो क्या बात है। तो आगे चलकर भगवान कैसे कैसे ये 9 नंबर अध्याय में कैसे व्याख्या किया, भक्ति का महिमा प्रकाश किए हैं, और हर वस्तु में अपना अनुभव दिलाने के लिए कैसा व्याख्या किए सुंदर। इस तक आज व्याख्या को विराम दे, विश्राम दे। भक्ति ही परेशान भव विरक्तिर अन्नत्रो चैषत्री को कालः, भक्ति ही परेशानुभाव भक्ति ही परेशानुभव विरक्तिर अन्नत्र जयशोत्री को एक कालः प्रपद्यमानस्य यथासनतः प्रपद्यमानस्य यथासनतः शूतुष्टि पुष्टि खुत्पयो अनुघासम। वांछा कल्पतरुष्य के पासिंद व्यवच्छ पतितानं पावन वैष्णवभ्यो नमो नमः।